ये कौन से जानवर है भाई? सर आप कौन से जानवर हो? वो पागल है क्या? हिंदी भी बोल लेते हो? चला जाए। अरे सर हिंदी बोलने वाले जानवर चाहिए। अरे घूर रहा है, आऊं अंदर? घूर रहा है, रुक जा, बंदे बुलाता हूँ। रुक रुक, घूर कैसे रहा है? शेर को ढेर करता, रुक जा अभी, रुक। घूर रहा है ना, वो तो तूने रोक लिया, नहीं तो तेरी कसम शेर के भक्की भक्की में दे। अबे शेर। अबे नकली है। तो ये भी नकली है। देख नकली कुछ नहीं कर पा रहा, असली क्या कर लेता, आजा।